आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं विजय कुमार, आज ही मेरा दूसरा व्लॉग है। जिस भाई ने मेरा पहला व्लॉग नहीं देखा है वो जाके अभी देख ले। हमने गाड़ी सर्विस करा ली है। अभी हम वापसी जा रहे हैं। ये फंसी है, देख सकते हैं आप सब। हम गाड़ी सर्विस करा के आ गए थे। हम अभी व्लॉग को करते हैं एंड। अब आपसे दूसरे व्लॉग में मिलेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आप सबको ये वीडियो पसंद आई होगी। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें।